भाई अगर इंट्रो पसंद आया होगा तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक ज़रूर कीजिए। नहीं पसंद आया तो डिसलाइक भी ज़रूर कीजिए। और चलिए चलते हैं आगे। वैसे तो मलकापुर सिटी मेरे को अच्छी लगी भाई, बाइक राइड करने में। रोड के मामले में मलकापुर सही था, लोग भी बढ़िया थे मलकापुर। और देखो भाई ये बंदा मेरे को गजब ही घुस रहा था मेरे आजू बाजू से। बाय द वे अच्छा ट्रैफिक सेंस है आगे लोगों का, इतना कुछ बुरा नहीं है भाई। मज़ा आया। और मैं ये जो अगर ट्रैफिक में चलते हो तो हमेशा हॉर्न बजाने की ध्यान में रखो भाई। हमेशा हॉर्न बजाना चाहिए, हॉर्न बजाना ज़रूरी होता है अपने लिए भी और सामने वाले के लिए भी। गलती किसकी भी हो गई भुगतना तो दोनों को पड़ता है, खासकर बाइक वाले को पड़ता है। आगे में जो 3 बंदे चल रहे हैं भाई ट्रिपल सीट चलना अवॉइड करो प्लीज़। बहुत घातक हो सकता है आपके लिए, अपनी सेहत के लिए। अरे भाई भाई समझ के बोल रहा हूँ यार, बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हो यार। आपको अगर ये मेरा वीडियो पसंद आ गया होगा तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। मलकापुर वाले लोग कृपया मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए।